Hi guys, welcome to yet another YouTube video. This one is going to be very close to my heart because it's my home tour, and for all of you who know me, you will know how obsessed I am about homes. So welcome again to my YouTube channel, and I really hope you like this video. Okay, let me start from the beginning of my house. We've got a really nice beautiful red color painting that actually is very powerful. It reminds me of the sun and it gives me a lot of motivation when I look at it. So this is painted by a friend called Mamta Sharma, and she's amazing at paintings. Come. Before I show you the best part of my house, let me show you the guest room, which comes before that. This beautiful room is the guest room of my house. When the guests come home, obviously there are so many different people who come, friends, family. You don't know what kind of taste they like, so it's best to keep the guest room neutral. So if you see from the from the bed sheets to the blankets to the day mattresses, everything is very muted and neutral in this room. We just like to keep it like that. Even the curtains I went in for a very light shade. This is from a brand called Nestera. They make beautiful curtains. Not sponsored, I'm just kind of telling you. We've kept a little bit of a painting scene over here. This is from Wall Mantra. And this is also a very special corner. This is actually taken from our previous house, because obviously when you shift your house, it's not new. So this and this are both, like matching. They're from a brand in Delhi called Couture's Home. And you have to decor a little bit so that guests also get a good feel and feel like, wow, we've come here. So this is a little bit of decor. So that's the guest room. I hope you guys like it. Come. Let me show you the best part of the house. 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 This is my little baby. There's one more outside. He's a big baby. But let's not keep him in the video because he'll bark and you guys can't hear him. So this is my house. Looking for a house, Adi and I first came to this building because we heard a lot about this building and the space here. So Adi and I first came here, and we must have seen around 25 to 30 houses in this building, you know. So some houses were too expensive, some houses were too small, so we just couldn't, you know, finalize the house that we wanted. So one day I was shooting for Gum, and I got to know that ek aur ghar hai jo, you know, kind of rent pe ja raha hai. So I said, let me just because ye ghar yahan pe bahut jaldi bikte hai. So I said, chalo, let's go. Adi free nahi tha. Abhi main kiske saath jaun? Main akeli to nahi ja sakti. So I got Vihan and Sachin Shroff to come with me. Vihan, Sachin Shroff, thank you so much for coming with me to see this house. But the funniest part was that when they came to this house, somebody was already living here. When they came to this house, they hated it. They said, you cannot live here. This is a horrible house. Because the people who had kept it, unfortunately, had kept it very messy. So they both hated the house absolutely. And I said, no, wait, I will make sure that I get this house only. Because when you look at the house, so obviously, someone else where you are living, their things, and you can't base it on them, that I don't want this or not. You have to look at a house like an empty canvas. You know, so I looked at this house like as if kuch bhi nahi hai is ghar mein. And then I just imagined ke main is ghar mein reh sakti hu ki nahi, main apni cheeze agar rakhungi to ye ghar acha lagega ki nahi. And I said, nahi, I will stay here only. They thought it was a really bad choice. Ab jab ghar aate hai, to mujhe kehte hai, wow, do you just get to me? So they didn't understand. Fools! Anyway, to Adi ne ye ghar tabhi dekha nahi tha. But Adi had only come here for the first time during our puja of the house. That's the first time that he saw this house. But obviously he trusted his beautiful wife, so he went for the house. So anyway, come, I'll show you the rest of the pieces in my house. So this you must have seen on the YouTube channel.
दिस इज द पोस्टर ऑफ आर व्हेन वी अनाउंस्ड आवर प्रेगनेंसी. अभी मेरे पास ये आई थिंक मैं नर्सरी में डालूंगी ये पोस्टर, इसलिए मेरे पास अभी इस पोस्टर के लिए कोई जगह नहीं है, इसलिए मैंने बस इसको यहाँ पे रखा है. एंड व्हेनेवर आदि ट्रबल्स मी, कुछ टीवी देखता है बहुत लाउड नॉइज जब होता है या फिर मुझे कभी कभी परेशान करता है, तो मैं ये पोस्टर उसको दिखाती हूँ. सी ये है, अब तू मुझे परेशान मत कर. सो दिस इज हाउ आई काइंड ऑफ शट हिम अप. सो वी हैव अ लिटिल बेंच हियर, एंड एक्चुअली ये बेंच हम लोग ने बैल्कनी के लिए लिया था, बट फाइनली हम लोग ने पता नहीं क्यों यूज नहीं किया और हम ये सिर्फ शूज टाई करने के लिए यूज करते हैं, विच इज एन एब्सोल्यूट वेस्ट ऑफ दिस बेंच, बट होपफुली विद टाइम वी विल यूज इट इन अ बेटर स्पेस. सो दैट इज अबाउट दिस बेंच. कमिंग टू द डाइनिंग टेबल, ये हमारे पहले घर पे भी था ये डाइनिंग टेबल, एंड पहले तो हम सिर्फ दो थे, अब बहुत सारे लोग आते हैं तो लगता है कि ये डाइनिंग टेबल बहुत छोटा हो गया है, बट होपफुली वी विल चेंज इट व्हेन द बेबी अराइव्स. So, this couch is from a brand called Tea World Furniture. It's in the outskirts of Bombay. And I absolutely love it. मुझे ना इसकी ये वाली जो डिटेलिंग है, ये वाला जो जिस ये जो वुडन ये है, ये I don't know what they call it, panels or what. I find this very beautiful. And if you know me, then I'm a very wooden, earthy kind of a person. So I found it very pretty. So I had to take, you know, this piece. But disclaimer, advantages of getting a white material का सोफा is, if you can see, इसका मेंटेनेंस कुछ ज़्यादा ही होता है. 15-15 दिन में हमें अर्बन क्लैप को बुलाना पड़ता है उसको साफ करने के लिए, और ये यहाँ पे बैठा होता है तो उसके सारे ब्लैक बाल आ जाते हैं. चलेगा, कोई बात नहीं, क्या तो स्टिल फेवरेट है हमारा. एंड कुशन्स को भी हम लोग ने बहुत ज़्यादा अर्दी और फन रखा था, वी जस्ट केप्ट इट वेरी वेरी नाइस. दिस बेसिकली वॉज अ वॉल पेपर, तो एक पूरे वॉल का हम लोगों ने हमें वॉलपेपर बताया था, और जब आया था तो मुझे बिल्कुल ही पसंद नहीं आया था. मैं यहाँ पे बैठी थी बहुत टाइम के लिए और मैं सोच रही थी उसके साथ मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ. तब हम लोग ने सेलो टेप से ये ऐसे ही टेम्प्ररी वॉलपेपर लगा दिया था. देन आई गॉट एन आइडिया कि व्हाई नॉट आई जस्ट मेक इट 3 पेंटिंग्स, इट लुक रियली प्रिटी. एंड आई थिंक ऑन माई यूट्यूब दिस हैज, आई मीन ऑन माई इंस्टाग्राम दिस हैज गॉट अ लॉट ऑफ व्यूज, बिकॉज द वे आई काइंड ऑफ और एक कट एंड आई पुट इट, मुझे बहुत अप्रिसिएशन मिला, तो आप भी मुझे अप्रिशिएट करो कमेंट्स में. सो ये भी हमारा उस घर का ये है, थोड़ा सा क्रैक हो गया है, मुझे जब फिक्स करना था तो आदि ने बोला लेट्स नॉट फिक्स इट, बिकॉज कई चीज़ों की उनकी इंटेग्रिटी होती है, टूटा है तो टूटा है, ऐसा है, यू नो, वुड वुड काइंड ऑफ क्रैक, सो इट्स ओके. तो उसने कहा नहीं फिक्स नहीं करना है, हम लोग को इस घर में सब कुछ परफेक्ट नहीं चाहिए, तुम तो ऑलरेडी परफेक्ट हो, उसने कहा नहीं कहा झूठ बोला. दिस इज आर टीवी यूनिट, वेरी ब्यूटिफुल टीवी यूनिट फ्रॉम दिस ब्रांड कॉल्ड ड्यूरास्टर. ड्यूरास्टर के बहुत सारे भी चीज़ें हैं मेरे घर पे जो मैं आपको बताऊंगी. इट्स वेरी प्रिटी, इट्स लाइक सेल्फ कार्व्ड, आई रियली रियली लाइक इट, रियली नाइस. बस सम थिंग्स दैट आई डोंट लाइक इन दिस इज, हेलो आदि का जो सामान होता है ना वो हमेशा टेक्निकल सामान डाल देता है, और मैं एकदम डेकोरेटिव सामान डाल देती हूँ, इसलिए मुझे उसका सामान जो वायर वाला होता है मुझे पसंद ही नहीं है. ये भी उसने अपने खुद की मर्जी से डाला है, उसने ऐसे कैमोफ्लाज किया है मेरे उसको. एनीवे अच्छा चलो पति के बारे में बुरा नहीं बोलते. तो ये है यू नो सम डेकोरेटिव आइटम्स मैंने डाला. हाँ ये आदि का है जो उसने बहुत सालों से प्रिजर्व किया है, विच इज़ अ फोन. ये बहुत क्यूट है, वन ऑफ द फ्यू थिंग्स गुड आदि कीप इट अप, तो कुछ अच्छा भी काम कर लेता है. सो दिस इज व्हाट ही हैज़ गॉट. ओह या आई फॉरगॉट टॉक अबाउट दिस, I'm sure you guys, whoever's following me will know what this is. Very special. GUM ka jo award mujhe mila tha, jo maine yahan pe rakha hai. Let's move on to the best part. The balcony. Ta-da! Ye hai hamare ghar ka sabse special hissa, the balcony. हमने ये जो आप ऊपर देख सकते हो ये हमने खुद से किया है, इसका पूरा डेकोर. एंड वी मेड इट इन द नाइट, इट लुक्स वेरी प्रिटी. आई एम गोइंग टू अटैच अ वीडियो ऑफ हाउ इट लुक्स इन द नाइट. तो हम लोग यहीं पे डिनर करते हैं, यहीं पे ब्रेकफास्ट करते हैं, और दो एक्स्ट्रा चेयर्स भी लगा लिए हैं ताकि अगर कोई आए तो दे कैन जॉइन अस ओवर हियर. सो दिस इज आवर वेरी ब्यूटीफुल ब्रेकफास्ट कॉर्नर, और यहाँ से आप व्यू देख सकते हो, नॉट सो बैड.
बॉम्बे में अगर आप कहीं पे भी जाओगे तो आपको थोड़े से स्लम्स मिलेंगे, तो मेरे व्यू के बारे में कुछ बुरा मत बोला, डोंट लाइक इट. लेकिन ऑन द होल इट्स रियली रियली नाइस. एंड रात को जब शाम को जब सनसेट होता है, इट लुक्स वेरी वेरी प्रिटी. अब मैं दिखाऊंगी हमारे घर का एक और मेंबर. और हमारे घर का एक और मेंबर है इसके अंदर. हेलो कबूतर विद एग्स. अभी ये जो प्लांटर है, ये पता नहीं क्यों इसके सारे लीव्स ही चले गए हैं. आई डोंट नो व्हाट. मैं तो पानी वानी डालती हूँ रोज, मुझे कोई टिप्स दो यार, मैं कैसे करूँ, क्या इसको कैसे मेंटेन करूँ. एनीवे सो ये जो कबूतर है, इसने रियलाइज किया कि ये लोग हैं ना मेंटेन नहीं कर सकते इस प्लांट को, तो मैं ही कुछ करता हूँ या करती हूँ. तो दोनों ने पता नहीं इसमें क्या किया है, और दो अंडे भी है इसके अंदर. आई नो इट्स नॉट वेरी गुड टू कीप कबूतर हियर, बट यार इट्स आई एम ऑल्सो गोइंग थ्रू दिस फेज ना. इफ यू कैन सी माई स्टमक, मैं कैसे उसको ऐसे निकालूँ. आई एम नॉट गोइंग टू बी दैट बैड पर्सन, इसलिए लेट द कबूतर बी, इट्स ओके. अच्छा अच्छा करना चाहिए लाइफ. अभी तू हट यहाँ से, क्या नहीं तो तुझे लग जाएगा. ये मेरा बिग बेबी है, अभी इसको इतना डिस्टर्ब करेंगे तो ही विल स्टार्ट बार्किंग. तो आई डोंट वांट दैट टू हैपन. तो ये हमारा थोड़ा सा बेसिन टाइप है जो आफ्टर ईटिंग वी यूज दिस. एंड दिस लेडी इज होल्डिंग अप टू वेरी क्यूट टॉवल्स. इसका नाम मैंने अभी तक रखा नहीं है. तो या वी केप्ट दिस होल कॉर्नर लाइक दिस. लेट मी टेक यू टू द किचन. बॉम्बे में एक्चुअली इतना बड़ा किचन भी बहुत मुश्किल से मिलता है. जब वी सॉ द स्पेस वी वर लाइक वेरी गुड. अभी किचन में मैं बहुत कम आती हूँ. किचन में मुझे मैगी बनाना भी बहुत मुश्किल से आता है, तो मैं बहुत जानती नहीं हूँ उस किचन के बारे में. मतलब आई डोंट नो के बहुत कुछ कहाँ रखा है. एक बार मैंने कुछ सब कुछ सेट किया था, लेकिन उसके बाद में किचन में आई नहीं हूँ. सो बट एनीवे दिस इज़ आवर ब्यूटीफुल किचन. एंड द किचन इज हैंडल्ड बाय माय दीदी हु हैज़ बीन विद मी फॉर 13 years. अभी वो बीमार है, सो आई एम नॉट गेटिंग हर इनटू द वीडियो. बट या दिस इज माय सुंदर सुंदर किचन. लेट्स गो अहेड. ये छोटू सा हमारा कॉरिडोर है. ये एक्चुअली यहाँ पे ना मैंने एक नटराज पेंटिंग रखा है, बिकॉज फॉर वास्तु रीजन द वास्तु गाय वॉन्टेड अस टू पुट यू नो कुछ कला का कुछ चीज. इसलिए हम लोग ने नटराज पेंटिंग, मैं ये सब करूँगी ना, मैं कोई देखेगा तो उनको लगेगा मैं प्रेगनेंसी में बहुत ऐसे कर रही हूँ. तो आई विल जस्ट बी लिटिल सोबर. और ये छोटू सा लाइट है जो इस पेंटिंग को रिफ्लेक्ट करता है. तो दिस इज अ लिटिल क्यूट कॉर्नर. मुझे लगता है बच्चे के आने के बाद ये यहाँ पे मुझे ये सब निकाल के कवर डालना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि बच्चे का टॉय वॉय सब कुछ नहीं आएगा. तो अभी के लिए ये है, बट आफ्टर फ्यू मंथ्स यू नो. वेलकम टू माय इंस्टाग्राम रूम. बैकग्राउंड जिसमें मैं सारे बहुत सारे वीडियो शूट करती हूँ. इनफैक्ट पीयूष ये वीडियो शूट कर रहा है. पीयूष यहाँ पे 100 बार 100 वीडियो बना चुका है. हाय पीयूष. हाय. तो ये हमारा ये ब्यूटीफुल बैकग्राउंड है. एंड यहाँ पे मैंने बहुत सारे वॉल मंत्रा के पेंटिंग्स लगाए हैं. ये वॉल मंत्रा पे मिलते हैं, नॉट अ स्पॉन्सर वीडियो बट व्हाटएवर. और यहाँ पे मैंने यू नो कुछ डेकोरेटिव आइटम्स रखे हैं. ये मेरा अवार्ड है जो टाइम्स में मुझे मिला था कुछ इन्फ्लुएंशियल विमेन का. एंड आदि और मेरा फ्रेम, कुछ पैम्पस ग्रास. दीज आर ऑल माई बैग्स एक्चुअली. आई हैव केप्ट ऑल माई बैग्स ओवर हियर ताकि जो चाहिए वो दिखता है और मैं एक एक ले लेती हूँ. और नीचे मेरा सब पी आर का सामान है, लाइक व्हाटएवर कम्स इन पी आर आई यूज दैट. सो दैट्स दैट. यहाँ पे जो मेरे मेकअप आर्टिस्ट और ये सब आते हैं तो यहाँ पे बैठते हैं. चलो दिस इज इन अ मेस गाइज, बट मैंने कुछ साफ नहीं किया है ये घर आपको दिखाने से पहले. दिस इज हाउ द घर इज ऑलवेज, बिकॉज इट्स ऑलवेज क्लीन. आई एम अ वर्को. सो दैट्स दैट. तो यहाँ पे मैं ड्रेसअप होती हूँ. एंड दिस इज द मिरर. ये फूल बहुत पुराने हैं. इसके पास आप जाओगे तो आप छीकोगे, बिकॉज यू कैन नॉट क्लीन दिस एट ऑल. इट इज वेरी ओल्ड एंड आई हैव टू चेंज इट. बट एनीवे सो ये मेरा कवर है. इसको मैं नहीं खोलूंगी बिकॉज इसके अंदर कुछ नहीं है, क्योंकि सब कुछ मेरे को कुछ फिट ही नहीं होता है. तो मैं क्या रखूँ कबर्ड के अंदर. जो दो चार कपड़े हैं वही उसी से मैं मैनेज करती हूँ.
So this is my cupboard for my western clothes and this is my cupboard for my Indian clothes. बहुत सारे कपड़े होते हैं इसके इसके अंदर, लेकिन अभी सिर्फ चार कपड़े इसमें हैं और चार कपड़े इसमें हैं. आई डोंट वॉन्ट टू शो यू हाउ सैड माई लाइफ इज, सो आई एम नॉट ओपनिंग दिस कपबोर्ड. लेकिन यहाँ पे मेरी ज्वेलरी और ये सब मैं रखती हूँ. दीज आर माई ज्वेलरी ड्रॉर्स जिसके अंदर मेरी ज्वेलरी फूलरी सब होती है. सो दिस इज अगेन फ्रॉम द प्रीवियस हाउस आई गॉट दिस कपबोर्ड. अब ये रूम जो है आप शायद लास्ट टाइम इसको ऐसे देखोगे बिकॉज मैं इसको कन्वर्ट कर रही हूँ. आई एम मेकिंग इट इन टू अ नर्सरी फॉर द अपकमिंग बेबी. तो मैं अपने कपड़े कहाँ रखूंगी, नो आइडिया. चार कपड़े ये कहीं पे भी रह जाएंगे और मैं अपना ये सब डेकोरेशन का सामान कहाँ रखूंगी, मुझे कोई आइडिया नहीं है. तो दैट विल जस्ट वेट एंड वॉच. चलो लेट्स गो टू माय बेडरूम. हाँ, उसके पहले ये हमारा गेस्ट वॉशरूम है. अगर आप देख सकते हो तो मैंने कितने अच्छे से इसको सजाया है पूरा, मतलब अच्छे से प्लांट्स रखे हैं एंड यू नो ऑल ऑफ दिस बिकॉज आई एम कम्प्लीटली इनटू डेकोर. आई लाइक थिंग्स टू लुक वेरी प्रिटी. सो दैट्स दैट एंड दिस इज माय बेडरूम. इतने बड़े बेडरूम्स भी नहीं मिलते. यूजुअली द रूम्स आर वेरी वेरी स्मॉल. सो दिस इज यू नो दिस इज आवर ब्यूटीफुल बेडरूम एंड आई गॉट दिस आल्सो फ्रॉम अ ब्रांड कॉल्ड यूनिसेक्स. पता था ही इज गोइंग टू बार्क. रुक जाओ, गो बैक. एक बार बोला बंद हो गया. ये नहीं होता है, वापस भौंकेगा. This is from Durastor and this is a four-poster bed जो हम सिर्फ resorts और hotels में देखते हैं. मुझे लगा कि चलो अपने घर पे भी लगा के hotel वाली feel आएगी. So this is that. ये मेरा pregnancy pillow है जो जिसके बिना मैं रह नहीं सकती because it just makes my sleep a lot easier. So that is that. And हाँ, ये हमारा corner है जिसमें हम लोग ने, ये Zoe है. She is my previous dog and she passed away sadly. तो मैंने ये फ्रेम आदि को दिया था वैलेंटाइंस डे पे जिसमें लिखा है हैप्पी वैलेंटाइंस टू द ओनली मैन इन माय लाइफ माय हीरो, क्योंकि आदि की बहुत बड़ी फैन थी. दिस इज दैट. और ये हमारे दो गधे हैं जो घर पे हैं. प्लीज डोंट गेट ऑफेंडेड, आई एम जस्ट किडिंग, आई लव देम. एंड दिस इज अ लिटिल कॉर्नर दैट आई क्रिएटेड और इसके अंदर मेरे सारे नाइट के कपड़े हैं. अब नाइट के कपड़े में भी मैं देयर इज नो पॉइंट शोइंग यू गाइस बिकॉज नथिंग फिट्स मी आई नो व्हाट टू डू. So, ये है, that's about it. This little corner also is really cute. But ये एक टेबल है जिसमें मेरी मेडिसिन और ये सब जाते हैं. Come, show you the bathroom. Okay, this is my beautiful bathroom, guys. यहाँ पे मेरी चीजें हैं और यहाँ पे एक दो चीज आदि की है बिकॉज यार मेन डोंट नीड प्लेस, द वुमेन नीड ऑल द प्लेस ऑलवेज. सो इसको मैंने थोड़ा सा सजाया है. ये मैं यूजुअली शाम को ऑन करती हूँ. इट्स अ कैंडल बाय बाथ एंड बॉडी वर्क्स, इट्स कॉल्ड विप कॉफी बिकॉज आई एम अ साउथ इंडियन हाफ एंड आई लव माय कॉफी. और प्रेगनेंसी में इतने कॉफी नहीं पी सकते तो मैं किसी से इसकी किस स्मेल से चला लेती हूँ काम. ओके, सो दैट्स दैट. अभी लेट्स गो ऑन टू बेडरूम बेड. मैं कम समय बिताती हूँ. एक्चुअली मुझे सनलाइट और विटामिन डी लेना चाहिए लेकिन मैं इतना लेती नहीं हूँ. मेरा और आदि का जब भी झगड़ा होता है ना, दिस इज हिज बेड, ही स्लीप्स हियर
in anger because I throw him out. ऐसा कुछ नहीं होता. He sits, आदि का ये corner है actually. He spends a lot of time in this balcony. हम लोग ने थोड़ा बहुत सजाया भी है इसको. And he sits here, puts his legs here, has a good time. और एक और जन है जो ये balcony का space बहुत enjoy करता है. If you can see, ये है मेरा cameo. Because वो sunbathing यहाँ करता है. इसका ये लास वेगस है, इसका ये गोवा है, इसका ये सब कुछ है. क्योंकि यहाँ पे आराम से दोपहर को सनबेथिंग करता है. हम लोग ने यहाँ पे एक बारबेक्यू भी रखा है. तो इफ़ वी फील के फ्रेंड्स आ रहे हैं या कुछ भी, तो हम लोग यहाँ पे यू नो चिकन या पनीर टिक्के या ये सब बनाते हैं यहाँ पे. दिस इज माय ब्यूटीफुल बारबेक्यू एंड या लेट्स गो बैक इनसाइड. अरे एक मिनट यार, ये तन्वी का वीडियो एडिट कर रहा था तो मैंने देखा उसने पूरा घर बताया, पर उसने मेरी मेरी स्पेस मेरी जगह कोई नहीं बताई. मैं आप लोगों को बताता हूँ. और ये जगह जो है ना, ये जो चीजें है मेरी चीजें, वो पूरे घर की बेस्ट चीज है. फर्स्ट थिंग, कम सी दिस. सॉरी, ये पर्दा होता है बंद, ये स्क्रीन आता है नीचे और वहां पे है प्रोजेक्टर जो चालू करके हम पॉपकॉर्न वॉपकॉर्न बना के यहाँ आराम से लेट के फिल्मों के मजे लेते हैं. ठीक है, ये तो हो गया नेटफ्लिक्स और चिल का इंतजाम. लेकिन इस पूरे घर में मुझे चिल करने के लिए, मेरे सामान के लिए कोई जगह नहीं है. मेरे सामान के लिए एक छोटू सा रूम मुझे मिला है जिसको मैंने कन्वर्ट किया है मेरे वार्डरोब में, जो मैं अभी आपको दिखाता हूँ. और ये हमारे घर का सबसे क्लीन और ऑर्गेनाइज हिस्सा है. अभी इतना ऑर्गेनाइज, कम ऑन, इट इज द मोस्ट ऑर्गेनाइज प्लेस. अभी नहीं है बट फिर भी हमेशा वो सबसे ज्यादा ऑर्गेनाइज. ये मेरा कमरा ही होता है. ये बस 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 मेरे कपड़े मत देखो. So these are my two spaces. और ये तम्मी ने very conveniently पूरे वीडियो में दिखाया ही नहीं. But now you know and you guys can decide कि किसकी spaces सबसे ज़्यादा interesting. मेरी. नहीं मेरी. अरे हाँ, एक और space है. क्योंकि मुझे इस पूरे घर में कोई जगह मिली नहीं, तो मैंने बहुत tantrum throw किया, बहुत नाटक किया, बहुत रोया. और उसके बाद मुझे एक और छोटी सी जगह मिली है जो मेरे लिए कोई महल से कम नहीं है, जो है ये. ये है हमारी बालकनी, बेडरूम की बालकनी. और ये बालकनी में है एक नाइस कोजी सोफा. आप YouTube पे आते हो ना तो कभी कभी आपको लगता है कि मैं बहुत ज्यादा क्या रिवील करूँ, मतलब मुझे इतना कुछ रिवील करना चाहिए कि यू आर ऑलवेज कंफ्यूज. एटलीस्ट आई वॉज कंफ्यूज कि मैं अपनी लाइफ का कितना प्राइवेट और पर्सनल इन्फॉर्मेशन लोगों के सामने रिवील कर सकती हूँ. तो ये है ना मेरे लिए बहुत स्पेशल वीडियो, बिकॉज आई वॉज नॉट श्योर इफ आई वॉन्टेड टू डू दिस वीडियो इन द फर्स्ट प्लेस. क्या मैं अपना पर्सनल स्पेस सबको दिखाऊँ, ऐसे YouTube पे वर्ल्ड को दिखाऊँ, वर्ल्ड को बोलूँ जैसे सब मेरे वीडियोज देखते हैं. बट एनीवे, तो एनी वे गाइज, आई होप यू गाइज लाइक दिस वीडियो एंड लेट मी नो योर फेवरेट पीसेज फ्रॉम द हाउस. आई एम गोइंग टू लिंक एवरीथिंग डाउन, व्हाटएवर यू गाइज वांट टू नो कि ये कहाँ से है, वो कहाँ से है. यू गाइज कैन आस्क मी एवरीथिंग इन द कमेंट्स एंड प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू ऑल माई वीडियोज. मेरे को फॉलोअर्स बढ़ाने हैं यार, कम ऑन गाइज, तुम लोग बहुत स्लो. सो जस्ट गिव मी अ लॉट ऑफ लव ऑन दिस वीडियो एंड द अदर वीडियोज ऑल्सो एंड टेल मी व्हाट एल्स यू लाइक टू सी. लव यू अ लॉट. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग.